तो आइए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो आज हमारी वीडियो है हमें क्रैम्पिंग, हल्के बालों में क्रैम्पिंग कैसे करनी है। तो जितने हमारे हल्के बाल होंगे उतना ही क्रैम्पिंग ज़्यादा अच्छी लगेगी हमारे बालों में। जैसे कि हमें खुले रखने हैं या फिर कोई हेयर स्टाइल बनाना है। अगर जो हमें बालों में हेयर स्टाइल भी बनाना है तो बिगर क्रैम्पिंग के हेयर स्टाइल बालों में नहीं बन सकता। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्रैम्पिंग करनी है। और आप अगर जो खुले भी रखना चाहो तो खुले भी रख सकते हो। क्रैम्पिंग, हल्की क्रैम्पिंग हम दे देंगे उसमें, तो वो भी आप कर सकते हो। तो आइए चलिए बताती हूँ किस तरीके से आपको क्रैम्पिंग करनी है। तो थोड़ा पार्टीशन कर लेंगे हम बालों का। ये पार्टीशन करके थोड़ा हमारा सही से होगी। तो हमारी क्रैम्पिंग मशीन है चोबा की। ये देखिए, ये बिल्कुल इजी है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको करने में। ये देखिए, तो जब भी आपको कोई हेयर स्टाइल बनाना है तो पहले आपको क्रैम्पिंग ही करनी होगी बालों में। ये मैंने स्पेशल आपको वीडियो में बताया है, बना के दिखाई है आपको क्रैम्पिंग की स्पेशल वीडियो। तो ये देखिए, ये हमारे नीचे के बालों में क्रैम्पिंग हो चुकी है। इसमें क्रैम्पिंग करने के बाद एक बालों में बफिंग आ जाती है। फ्लॉफी फ्लॉफी हो जाते हैं हमारे बाल क्रैम्पिंग करने के बाद। ये देखिए, थोड़ा इधर से दबा देना है ये, और आराम से हमारी क्रैम्पिंग होती चली जाती है। थोड़ा पास से देखिए, कितने अच्छे से हमारी क्रैम्पिंग हो रही है। हेयर स्टाइल के लिए हमें क्रैम्पिंग बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि बाल सिल्की होते हैं। तो सिल्की बालों में हेयर स्टाइल नहीं बनता, इसमें थोड़ा फ्लॉपीपन आ जाता है। तो इससे हेयर स्टाइल हमारा इजी हो जाता है बनाना। कभी भी हम कोई भी हेयर स्टाइल बनाते हैं तो हमें सबसे पहले बालों में क्रैम्पिंग ही करनी पड़ेगी। उससे पहले हमारे कुछ भी नहीं बन सकता। चाहे हम कुछ भी बना रहे हैं अपने बालों में, हमें पहले क्रैम्पिंग ही करनी पड़ेगी बालों में। तो बालों को आप डिवाइड करते रहिए।
थोड़ा ध्यान से करनी है। कर दो उसकी बैटरी लो होगी। तो इसी तरीके से आप क्रैम्पिंग कर सकते हैं। ये देखिए, तो देखिए ये हमारा फाइनल लुक है बालों का। क्रैम्पिंग जो हमने की है बालों में, बिल्कुल फाइनल लुक है। देखिए किस तरीके से हमने क्रैम्पिंग करी है। ये सारी नीचे तक पार्टीशन बना के हमने क्रैम्पिंग करी है। सारे में हमारी क्रैम्पिंग हो रखी है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये सारी हमारे बालों में क्रैम्पिंग हो चुकी है। चाहे तो अब हम ऐसे ही रख सकते हैं इन बालों को, या फिर हम इनमें हेयर स्टाइल वगैरह हमें जो भी करना है वो हम कर सकते हैं, क्योंकि ये क्रैम्पिंग होके ही हेयर स्टाइल बनते हैं। बिगर क्रैम्पिंग के हेयर स्टाइल नहीं बनते। तो कैसे लगा आपको मेरा वीडियो? अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट में बताइए, सब्सक्राइब कीजिए मुझे।